हेलो मिस्टर अंकुर भाई, आपके जान का कॉल आया है। अंकुर जी कोई आपसे ज़रूरी बात करना चाहता है, प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए ना। हेलो मिस्टर अंकुर, योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपके चाहने वाले आपको बार बार कॉल कर रहे हैं मिस्टर अंकुर। अगर 2-3 मिनट का समय है आपके पास तो प्लीज़ फ़ोन रिसीव कर लीजिए ना। अंकुर भाई, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिक अप द कॉल। अगर किसी को अपने नाम से शायरी या रिंगटोन बनवानी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना नाम कमेंट करें, वीडियो बन जाएगा।